बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मानसून ने सिस्टम से मज़ीद बारिशें, आंधी या लबारी का इम्कान कहाँ पर, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मानसून हवाएँ इस वक्त कम शिद्दत के साथ मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों पर मौजूद हैं, जिसके बाद इस वक्त योब, रुकनी, कोलो, ज़ियारत, हरनाई, किला सिफिल्ला, कल्लात, खुस्तार, मकीन, वाना, टांक, मंदियान, कालम, चौक एज़म, चौबारा, नूरपुर थल, मशरकी पंजाब, थर पार करके भी मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान योब, रुकनी, कोलो, ज़ियारत, हरनाई, किला सिफिल्ला, कल्लात, खुस्तार, मकीन, वाना, टांक, फाटा, मंदियान, कालम, चौक एज़म, चौबारा, नूरपुर थल, मशरकी पंजाब, थर परकर में भी तेज़ ठंडी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं। नोट फरमा ले, 5 जुलाई के बाद मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में ज़बरदस्त तूफ़ानी बारिशों के भी इम्कानात मौजूद हैं और मानसून सीज़न बाकायदे मुल्क भर में आगाज़ करेगा। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।